ऑलराइट गाइस, आज का वेदर बहुत अच्छा है और मैं मम्मी को लेके आया हूँ पूजा की सामान लेने। कुछ फल के साथ हमने ले लिया कुछ मिठाई, फिर लिया ग्लास और प्लेट। अभी हम लोग जा रहा हूँ गांव पे। फिलहाल ये है मेरा फैमिलीज। मम्मी ने उठाया कुआं से पानी, फिर हम सब ने हाथ और पैर को धो लिया। ये है मेरा भतीजा और ये है होराई। अभी भगवान का नाम हो रहा है। फिर हम सब ने भगवान को प्रे किया। ये है हमारा न्यू कार, अभी इसमें भी पूजा हो रहा है। भगवान सबको खुश रखे।